Hello, my dear students. This is Swati Chawla. I welcome you all on my YouTube channel. In our previous video, we have covered the topic styles in digital documentation. I hope you have watched that video also. I will provide you the link of that video in my description also. In this video, we are going to discuss how to insert and use images in digital documentation. And these are the various subtopics that we will cover today in this video. How to insert images from various sources, we can insert image. How to modify, resize, crop the image, drawing objects and its properties, and then grouping and ungrouping of objects, and then how to position the image in the text. These are the subtopics that we will cover today in this video. So let's start our video. But before starting that, if you are new to my channel and not subscribed it yet, please subscribe my channel and press the bell icon to get the updates of my upcoming videos. So now, let's start our video. So now, let's start with our very first topic, that is various methods to insert images. In OpenOffice Writer, we are having three main methods to insert an image. The first one is by inserting an image file. That means, wo images jo aapke system mein already save hain, wo kaise insert karenge. Second, with the help of scanner. Scanner ke bare mein aapne suna hoga. This is an input device. Suppose I am having one book. Us book ki ek picture mujhe insert karni OpenOffice Writer mein. So, uske liye mere paas scanner hona chahiye. उस स्कैनर पे आप वो बुक का पेज रखोगे तो वो स्कैन होकर के डायरेक्ट कहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा इन योर ओपन ऑफिस राइटर एंड द थर्ड मेथड इज फ्रॉम द ओपन ऑफिस गैलरी दोस्त वो आर फेमिलियर विद माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एमएस वर्ड में हम लोगों के पास क्लिप आर्ट का ऑप्शन था ठीक है विद द हेल्प ऑफ दैट क्लिप आर्ट ऑप्शन वी यूज टू इंसर्ट द इनबिल्ट इमेजेस इन आवर डॉक्यूमेंट एंड हियर इंस्टेड ऑफ क्लिप आर्ट वी आर हैविंग द ऑप्शन ऑफ गैलरी इस गैलरी ऑप्शन में कुछ इमेजेस आपके इनबिल्ट हैं लेट सपोज आपके सिस्टम में इमेज सेव नहीं है एंड यू वांट टू इंसर्ट द इमेज सो यू कैन यूज द ऑप्शन ऑफ गैलरी नाउ लेट मी शो यू प्रैक्टिकली ऑल द थ्री मेथड्स टू इंसर्ट एन इमेज नाउ टू इंसर्ट एन इमेज फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू क्लिक ऑन द इंसर्ट मेन्यू एंड देन यू हैव टू क्लिक ऑन द पिक्चर ऑप्शन एंड देन यू हैव टू सेलेक्ट दिस फ्रॉम फाइल ऑप्शन राइट So I'm doing this insert picture and then from file and then from here you have to select the picture which you want to insert. Now let's suppose I want to insert this image then select and then open. Right? So then your image will get inserted. And you can see this green boxes here. With the help of this you can resize your image. Just drag and drop. ठीक है इसका image का extend करके you can set the size. और सेकेंड ऑप्शन मेरे पास क्या है बेटा इंसर्ट पिक्चर एंड देन स्कैनर अब स्कैनर मेरे सिस्टम के साथ अटैच नहीं है सो अगर होता तो यू हैव टू सेलेक्ट द सोर्स यहाँ पर आपके स्कैनर का नेम आ जाता देन सेलेक्ट करके वो इमेज स्कैन होकर के डायरेक्ट आपके ओपन ऑफिस राइटर में इंसर्ट हो जाती नाउ द थर्ड वन ऑप्शन लेट मी जस्ट डिलीट दिस एंड डिलीशन ऑफ इमेज इज ऑल्सो वेरी सिंपल यू जस्ट हैव टू सेलेक्ट द इमेज एंड देन प्रेस द delete key from the keyboard. Now to insert the image from gallery option, you have to select the tools menu and here you can see the option of gallery. So then I am clicking on this tools and then gallery option. Ab isme mere paas ye sare images aa gayi hain and at the left side we are having the categories. So I am selecting let's suppose environment here and then let's suppose this one. Just drag and drop. ये आपने नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा इमेज कैसे इंसर्ट करते हैं गैलरी से और इसको वापस से हटाने के लिए जस्ट हैव टू सेलेक्ट टूल्स एंड देन गैलरी तो वो वापस से चला जाएगा ठीक है इस तरीके से हम इसकी पोजीशन सेट कर सकते हैं वी कैन रीसाइज द इमेज राइट तो विद दिस थ्री मेथड्स वी कैन इंसर्ट द इमेज इन आवर ओपन ऑफिस राइटर अब नेक्स्ट टॉपिक है बेटा हाउ टू मॉडिफाई एन इमेज To modify the image, we are having two methods. First one is using picture toolbar and the second one is using picture dialog box.
अब देखो जैसे ही हमने इमेज इंसर्ट करी, ये हमारा ऑटोमेटिकली आ गया बेटा, दिस वन इज योर पिक्चर टूल बार, राइट, दिस इज योर पिक्चर टूल बार, ये ऑटोमेटिकली आ गया। इन केस आप इसको यहाँ से क्लोज कर देते हो, ये नहीं आएगा, तो देन यू हैव टू क्लिक ऑन द व्यू मेन्यू टूल बार्स। यहाँ पर सारे जितने भी आपके टूल बार्स के ऑप्शंस हैं, वो आपके यहाँ पर अवेलेबल हैं। सो फ्रॉम हियर आई हैव टू सेलेक्ट द पिक्चर ऑप्शन, राइट, इस पिक्चर को सिलेक्ट करोगे, ये सारे मेरे पास पिक्चर के ऑप्शंस आ गए। अब इसमें मेरे पास जो ऑप्शंस है, देखो ये फर्स्ट है फ्रॉम फाइल की इफ यू वॉन्ट टू इंसर्ट द इमेज, सेकेंड मेरे पास आता है फिल्टर ऑप्शन। फिल्टर में आप देख लीजिए कौन कौन से ऑप्शंस हैं, इनवर्ट, स्मूथ, आप लोग भी इमेजेस को एडिट करते होंगे फोन में, फिल्टर का ऑप्शन होता है सेम है बेटा, रिमूव नॉइस, पॉप आर्ट, तो इस तरीके से आप इमेज में कोई भी अपना फिल्टर ऑप्शन अप्लाई कर सकते हो। लेट सपोज मैंने मोज़ेक अप्लाई किया, देन ओके, तो मोज़ेक अप्लाई करने से आपकी जो इमेज है वो थोड़ी सी ब्लर्ड हो जाएगी, राइट, कंट्रोल सेट से अंडू कर देंगे ओरिजिनल आ जाएगा। लेट सपोज मैंने इनवर्ट क्लिक कर दिया तो आपकी इमेज इस तरीके से आ जाएगी। यहाँ पर मेरे पास है ग्राफिक्स मोड, ग्रे स्केल, इमेज आपकी ग्रे शेड में आ जाएगी, देन ब्लैक एंड व्हाइट से आपकी इमेज ब्लैक एंड व्हाइट आ जाएगी, वॉटर मार्क्स उसका थोड़ा सा कलर जो है वो काफी लाइट हो जाएगा, जैसे वॉटर मार्क होता है, तो डिफॉल्ट करेंगे तो वापस से ओरिजिनल। उसके बाद मेरे पास आता है कलर, अब इसमें मेरे को ऑप्शंस दे रखे हैं रेड, ब्लू, ग्रीन और ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट और गामा सेट करना हो। अगर मैं यहाँ से रेड वाला ऑप्शन इंक्रीज कर रही हूँ तो इमेज में थोड़ी सी रेडनेस आ गई है, सी, अब इसको वापस से आई एम गोइंग इट टू जीरो। अब अगर मैं ब्लूइश इंक्रीज कर दूंगी ग्रीन वाला तो इमेज थोड़ी सी ग्रीनिश हो जाएगी, ब्लू वाला इंक्रीज करेंगे तो वो थोड़ी सी ब्लू शेड आ जाएगी। इस तरीके से हम इमेज को मॉडिफाई कर सकते हैं, राइट, और अगर वापस से ओरिजिनल चाहिए तो बाय डिफॉल्ट वैल्यूज क्या रहती है बेटा, जीरो, जीरो एंड जीरो। उसके बाद मेरे पास ऑप्शन आता है ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी मीन्स कि इमेज कितनी ट्रांसपेरेंट रहेगी, राइट, यहाँ से अगर मैं इसको इंक्रीज कर दूंगी इसकी वैल्यू तो इसकी ट्रांसपेरेंसी कम हो जाएगी, दैट मींस वो आपको कम दिखने लगेगी, तो बाय डिफॉल्ट हम ट्रांसपेरेंसी जीरो सेट कर देते हैं। नेक्स्ट मेरे पास ऑप्शन आता है फ्लिप हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल मीन्स दिस लैंडस्केप टाइप, तो अब आप देखना ये फ्लिप हो जाएगी, मीन्स इस तरीके से रोटेट हो जाएगी हॉरिजॉन्टल फॉर्म में, राइट, इस तरीके से, और वर्टिकल मीन्स अपसाइड डाउन, तो अब जो इसके ऊपर बीच के यहाँ पर ये एरिया है वो आपका नीचे आ जाएगा, तो दैट मीन्स ये मेरा किस तरीके से फ्लिप हो रहा है वर्टिकल और ये मेरा हो रहा है फ्लिप हॉरिजॉन्टल, राइट। सेकेंड ऑप्शन जो मेरे पास है दैट इज यूजिंग पिक्चर डायलॉग बॉक्स, और पिक्चर डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए व्हाट मेथड वी आर हैविंग, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू क्लिक ऑन द फॉर्मेट मेन्यू एंड देन पिक्चर ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे या राइट क्लिक कर लोगे और सिंपली पिक्चर पर हम डबल क्लिक कर लेंगे, राइट। सो लेट मी जस्ट शो यू दिस, पिक्चर को सिलेक्ट करा, इसको भी क्लोज कर देते हैं, फर्स्ट आई एम डबल क्लिकिंग ऑन द पिक्चर तो भी ये पिक्चर डायलॉग बॉक्स आएगा, राइट क्लिक करके पिक्चर को सिलेक्ट करोगे तभी भी ये ऑप्शन आएगा और फॉर्मेट को सिलेक्ट करके पिक्चर ऑप्शन तब भी यही ऑप्शन आएगा, राइट। अब इसमें देखो मेरे पास अब किसी और इमेज पे करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, लेट सपोज आई एम इंसर्टिंग एन इमेज फ्रॉम फाइल, ये इमेज इंसर्ट कर लेते हैं, राइट, इसको रिसाइज कर देते हैं, दिस इज फाइन आई थिंक, यस। अब देखो इस हम पर क्लिक करेंगे फॉर्मेट एंड देन पिक्चर ऑप्शन, अब ध्यान से देखना इसमें जो मेरे पास ऑप्शन है फर्स्ट वन इज क्रॉप, क्रॉप में मेरे पास आई एम हैविंग टू ऑप्शंस हियर, दैट इज कीप स्केल एंड कीप इमेज साइज, ठीक है, इमेज साइज मीन्स इमेज का साइज वही रहेगा, और जो यहाँ पर आपको ऑप्शंस दे रखे लेफ्ट राइट टॉप बॉटम कितना एरिया मुझे क्रॉप करना है। अब राइट साइड पर यहाँ पर भी आप साथ साथ देखना, जैसे ही मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूंगी लेफ्ट दैट मीन्स इतना एरिया क्रॉप होएगा, टॉप से कर देते हैं जो थोड़ा ब्लैक ब्लैक है, राइट, इतना एरिया मुझे क्रॉप करना है। If I will select this keep scale option, okay करेंगे, तो अब देखो इमेज का जो साइज है means width और height, उसी according हमने crop करा तो वो कम हो गई, right? अब इसको undo करते हैं, दोबारा ओपन करेंगे, अब let's suppose मैंने ये select किया left से इतना, top से इतना, अब मैं keep image size को select कर रही हूँ, इससे क्या होगा बेटा, जो मेरी ये image का size है ये इतना ही रहेगा और इसी में ही जो मैं crop
एरिया करूंगी वो इसी में अकोमोडेट होगा. नाउ लेट्स सी दिस, आई एम क्लिकिंग ऑन दिस ओके ऑप्शन. अब देखो जो आपका इमेज का साइज है वो, लेट मी डू दिस अगेन, कीप इमेज साइज, इसको मैंने इंक्रीज कर दिया लेफ्ट से एंड देन टॉप से, राइट इसको मैंने कर दिया ओके. तो अब आपकी इमेज का साइज नहीं चेंज हुआ, जो मुझे क्रॉप एरिया था वो उसी साइज में वहां पर वो अकोमोडेट हो गया, राइट अब उसके बाद मेरे पास ऑप्शन आता है बॉर्डर. आप पिक्चर के अराउंड बॉर्डर लगा सकते हो यहाँ से सिलेक्ट करके, ठीक है. ये सब हम अपना पिछले क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं. उस पर शेडो आपने अप्लाई करनी हो, यहाँ से हम शेडो का कलर ले लेंगे, इसको ओके कर दो. तो ये मेरे पिक्चर के अराउंड क्या आ गया बेटा, बॉर्डर. और उसके बाद आपको बैकग्राउंड कलर कोई चाहिए हो, राइट तो आपका जो बैकग्राउंड जहां पर वो ब्लैक एरिया था, लेट मी शो यू दिस, ये हमारा जो है बैकग्राउंड में फिल हो गया. इसमें अगर क्लियरली विजिबल नहीं है तो एक टूल्स में से इमेज ले लेते हैं बेटा, गैलरी. इसमें बैकग्राउंड में आपको इमेज क्लियरली विजिबल होगी, राइट टूल्स, इसको अनचेक कर देते हैं. अब इसको सेलेक्ट करके यहां से, लेट सपोज आई एम सेलेक्टिंग दिस ग्रीन वन, तो ये आपके इमेज के बैकग्राउंड में अब क्या आ गया, कलर, राइट. अब उसके बाद मेरे पास ऑप्शन आता है ड्रॉइंग ऑब्जेक्ट्स एंड इट्स प्रॉपर्टीज. नाउ सी दिस एट द बॉटम, दिस इज माय ड्रॉइंग टूल बार, राइट. अगर यहाँ पर इन केस आपका ये विजिबल नहीं है तो अब मेरे स्टूडेंट्स को पता है कि सारे के सारे टूल बार्स कहाँ से आते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू क्लिक ऑन द व्यू मेन्यू, देन टूल बार्स ऑप्शन, और ये ड्रॉइंग वाला जो ऑप्शन है इसको आपने टिक करना तो ड्रॉइंग टूल बार विजिबल होगा. इफ आई एम सेलेक्टिंग दिस अगेन, वो अनटिक हो जाएगा तो यहाँ पर ड्रॉइंग टूल बार नहीं होगा, राइट. सो आई एम टेकिंग दिस, हो गया. अब ये सिंपल शेप्स है बेटा, ठीक है, ये आपने कर रखी है रेक्टेंगल, जस्ट सेलेक्ट करो एंड देन ड्रॉ. दीज आर माई ड्रॉइंग ऑब्जेक्ट्स. इसकी जो प्रॉपर्टीज है बेटा, दीज आर द प्रॉपर्टीज. सेम यहाँ पर अगर आपको एरो का स्टाइल चेंज करना हो, यहाँ से लाइन कॉन्टिन्यूस आई वॉन्ट टू टेक, इसकी विड्थ हम इंक्रीज कर सकते हैं. फ्रॉम हेयर वी कैन चेंज द कलर ऑफ अ लाइन, और यहाँ पर हमने ग्रेडियंट, उसका जो कलर फिल करना हो वो सेट कर सकते हैं, एनी कलर विच यू वॉन्ट, ठीक है. यहाँ से हम इमेज को रोटेट कर सकते हैं इस तरीके जो, और ये रेड वाला है ना बेटा, यहाँ से इमेज इस तरीके से रोटेट हो जाएगी लाइक दिस, ओके. अगर एक बार सेलेक्ट करोगे ग्रीन डॉट आएगा तब वो रोटेट वाला सिंबल नहीं आएगा, तब मेरे पास रीसाइज का ऑप्शन आएगा. इसको दोबारा से जब सेलेक्ट करोगे यहाँ पर रोटेट, ये रेड डॉट्स आ गई, अब ये मैं इसको यहाँ से रोटेट कर सकती हूँ, राइट. उसके बाद ये ऑप्शंस ब्रिंग टू फ्रंट, सेंड टू बैक, ये वही सेम ऑप्शंस हैं जो हमने इमेजेस में जो नेक्स्ट टॉपिक है उसमें बताएंगे, तो ये तब कवर हो जाएगा. नेक्स्ट है आपका फ्री फॉर्म लाइन, इस तरीके से आप जिस तरीके से लाइन लगाना चाहो. नेक्स्ट मेरा आता है टेक्स्ट, टेक्स्ट अगर आप कुछ लिखना चाहो बेटा, ठीक है, ये मैंने टेक्स्ट बॉक्स ले लिया, इसके अंदर आपने कुछ लिखना हो सेम इसकी हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं बेटा, राइट. ये कलर हो गया, यहाँ से हम इसका साइज सेट कर सकते हैं, सॉरी स्टाइल, फ्रॉम हेयर वी कैन चेंज द साइज, दीज आर वेरी बेसिक ऑप्शंस, ओके. इसको सेलेक्ट करके डिलीट, एक हमारे पास ऑप्शन है बेटा फॉन्ट वर्क गैलरी. दोज आर फैमिलियर विद एमएस वर्ड, उन्होंने वहाँ पर ऑप्शन होता है बेटा वर्ड आर्ट का, राइट. तो वहाँ पर जो स्टाइलिश टेक्स्ट हम लोग लिखते हैं उसके लिए हमारे पास यहाँ पर क्या है, फॉन्ट वर्क गैलरी. सो दीज आर द वेरियस स्टाइलिश टेक्स्ट ऑप्शंस, यू कैन से आई एम सेलेक्टिंग दिस वन, और इसको ओके पर क्लिक कर दो, ठीक है. अब ये फॉन्ट वर्क लिखा हुआ है बेटा, व्हेन यू डबल क्लिक हेयर ना, इसको इधर कर देते हैं, तो यहाँ पर फॉन्ट वर्क लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपने चेंज करना है जो टेक्स्ट आपने लिखना. सपोज आई एम राइटिंग माई नेम और उसके बाद बाहर कहीं क्लिक कर दो तो ये आपका उसी फॉर्म में आ जाएगा. यहाँ से हम इसको रिसाइज कर सकते हैं, ठीक है. और जब आप इसको सेलेक्ट करोगे, ये येलो वाला सिंबल जो आ रहा है इससे हम इसका थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, मीन्स इसका स्टाइल प्लस इसकी जो डिज़ाइनिंग है वो किस तरीके से हमने इसको मोल्ड करना है, राइट. तो ये आपका कौन से ऑप्शन से होगा, येलो वाले पे हैंड सिंबल आ जाएगा, इसको हम ड्रैग कर देंगे कितना भी, तो इस तरीके से ये चेंज हो जाएगा. अब नेक्स्ट जो मेरे पास लास्ट टॉपिक है फॉर टुडेज वीडियो, दैट इज, नहीं इसके बाद एक और है, नेक्स्ट इज ग्रुपिंग ऑब्जेक्ट्स. ग्रुप का मतलब क्या होता है बेटा,
इमेजेस को ग्रुप करना है, काफी सारी इमेजेस हैं, उसको हमने क्या करना है, ग्रुप करके एक सिंगल इमेज बनाना है. एंड टू सेलेक्ट मल्टीपल इमेजेस व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू प्रेस द शिफ्ट की. और जो ग्रुपिंग ऑब्जेक्ट्स का ऑप्शन है दैट यू विल फाइंड इट इन द फॉर्मेट मेन्यू एंड देन ग्रुप ऑप्शन. फिर किसको सेलेक्ट करोगे, ग्रुप को. ठीक है, अब ग्रुपिंग के लिए वो डायरेक्ट आपका यहाँ पर अप्लाई नहीं होगा. फॉर दैट यू हैव टू ओपन द ड्रॉइंग एरिया, फॉर्मेट सॉरी फाइल मेन्यू, न्यू, एंड देन फ्रॉम हेयर यू हैव टू सेलेक्ट द ड्रॉइंग मेन ऑप्शन. ठीक है, यहाँ पर हम टूल्स में जाकर गैलरी में इमेज इंसर्ट कर लेते हैं. कुछ सिर्फ फर्स्ट टाइम यहाँ पर करना, उसके बाद वहाँ पर आपकी ग्रुपिंग हो जाएगी. लेट सपोज आई हैव इंसर्टेड दीज थ्री इमेजेस, राइट. टूल्स में जाकर वापस से गैलरी कॉन्टेक्ट कर देंगे तो वो आपका चला जाएगा. इसको आप यहाँ से रिसाइज कर सकते हो. नाउ सी दीज आर नॉट ग्रुप्ड येट. ठीक है, ये मेरी कैसे सिंगल इमेजेस हैं. अब एक इमेज सेलेक्ट करके फ्रॉम माउस यू हैव सॉरी फ्रॉम कीबोर्ड यू हैव टू सेलेक्ट द प्रेस द शिफ्ट की. फिर इसको सेलेक्ट करो, फिर इसको सेलेक्ट करो. उसके बाद इसको कट कर दो या कॉपी कर दो फाइल. इसको क्लोज कर देंगे. यहाँ पर हम आकर के इसको पेस्ट कर देंगे. ठीक है, अब ये इमेज मेरी क्या हो गई है, ग्रुप. राइट, इस तरीके से. फाइन, अब उसके बाद अगर मुझे इसको अनग्रुप करना हो, फॉर्मेट पे जा करके ग्रुप एंड देन अनग्रुप. ठीक है, अभी इमेज आपकी सेपरेट हो गई. नाउ सपोज दिस बी आई वॉन्ट हेयर, और इस कार को मिडल में कर देते हैं इस तरीके से, या फिर इसको आप यहाँ कर सकते हो. अब दोबारा ग्रुपिंग हो जाएगी बेटा यहीं पर. इसी को सेलेक्ट करोगे, शिफ्ट की प्रेस करोगे और इनको सेलेक्ट करोगे, फॉर्मेट ग्रुप एंड देन ग्रुप. अब ये इमेज आपकी क्या हो गई, ग्रुप. ग्रुप मीन्स अब ये एक साथ आपका जो भी ऑपरेशंस है वो एक साथ परफॉर्म करेंगी. और अनग्रुप करने के लिए सिंपल फॉर्मेट ग्रुप एंड देन अनग्रुप. राइट, अब ये इमेज आपकी क्या हो गई है, सेपरेट इस तरीके से. क्यों, क्योंकि हमने इसको क्या कर दिया बेटा, अनग्रुप. राइट, अब लास्ट टॉपिक है आपका फॉर टुडेज वीडियो, दैट इज पोजिशनिंग इमेज और ग्राफिक्स विद इन द टेक्स्ट. मीन्स अब आपके पास जो टेक्स्ट गिवन है उसमें आपने ग्राफिक्स को किस तरीके से प्लेस करना है, या मेरे पास अगर काफ़ी सारे इमेजेस हैं तो उनका जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से मुझे डिज़ाइन करना है. सो फॉर दैट वी आर हैविंग अरेंजमेंट ऑप्शन. फोर मेथड्स हैं बेटा, अरेंजमेंट, अलाइनमेंट, एंकरिंग एंड टेक्स्ट रैपिंग. अब इसमें से फर्स्ट हम देखते हैं बेटा अरेंजमेंट ऑप्शन. ठीक है, अरेंजमेंट का मतलब क्या होता है, कोई भी किसी भी चीज़ को अरेंज करना. इट रेफर्स टू द प्लेसमेंट ऑफ अ ग्राफिक ऑन अ इमेजिनरी वर्टिकल एक्सिस. अरेंजमेंट कंट्रोल्स हाउ ग्राफिक्स आर स्टैक्ड अपॉन ईच अदर. मीन्स इसको प्रैक्टिकली करते हैं. ठीक है, एक से ज़्यादा लेट सपोज हम इमेज इंसर्ट कर लेते हैं पिक्चर फ्रॉम फाइल. लेट सपोज एक हमने ये वाले इंसर्ट कर दी, इसको थोड़ा सा रिसाइज कर देते हैं. सेकेंड इमेज सेलेक्ट करी, जब सेकेंड इमेज इंसर्ट करोगे इसको सेलेक्ट करके नहीं इंसर्ट पर क्लिक करना, बाहर क्लिक करके फिर इंसर्ट करना, अदरवाइज वो उसी के प्लेस पर इंसर्ट हो जाएगी बेटा. सेकेंड लेट सपोज दिस वन, ये एक और इमेज इंसर्ट हो गई. ठीक है, अब एक और इमेज इंसर्ट कर लेते हैं लास्ट, लेट सपोज दिस वन. ये मैंने सेलेक्ट करके कर दिया ना, तब ये इसी की प्लेस पर आ जाएगी. ठीक है, इंसर्ट पिक्चर, और अब मैंने इंसर्ट किया दिस वन. नाउ सी दिस ऑन योर स्क्रीन, यू आर सीइंग थ्री इमेजेस. ठीक है, अब देखो जो मेरी ब्लू वाले इमेज है क्या वो मेरे ऊपर आ रही है, मैं कुछ भी कर रही हूँ नहीं आ रही है. स्टैक का मतलब क्या होता है, एक दूसरे के ऊपर है, एक के ऊपर एक इमेजेस हैं. ये कौन से ऑप्शन में यूज़ होगा आपका, अरेंजमेंट के ऑप्शन में. ठीक है, अब सपोज जो लास्ट मेरा ऑप्शन है, लास्ट पिक्चर है, वो मुझे एक स्टेप आगे चाहिए. ठीक है, तो किस पर क्लिक करोगे, फॉर्मेट अरेंज. अब इसमें देखो ऑप्शन है ब्रिंग टू फ्रंट, तो सबसे आगे आ जाएगी, फॉरवर्ड वन, एक इमेज के आगे आ जाएगी. आई एम सेलेक्टिंग फॉरवर्ड वन. तो अब ये देखो एक स्टेप मेरी वो इमेज आगे आ गई. ठीक है, अब जैसे ये बटरफ्लाई वाली है, इसको सेलेक्ट करें, फॉर्मेट अरेंज, बैक वन, एक स्टेप बैक जाएगी, सेंड टू बैक, सबसे पीछे चले जाएगी. ठीक है, तो दैट मीन्स हमारे इमेजेस क्या हो रही हैं, एक तरीके से एक के ऊपर एक स्टैक है, मुझे उसको किस तरीके से अरेंज करना है. अब इसको अगर आप पढ़ोगे तो ये क्लियर हो जाएगा.
Arrangement refers to the placement of a graphic on an imaginary vertical axis. It controls how graphics are stacked. एक के ऊपर एक है तो हमने उसको किस तरीके से अरेंज करना है. राइट अब एक बार बाकी इमेजेस को हम डिलीट कर देते हैं. अब नेक्स्ट ऑप्शन मेरा कौन सा बेटा, अलाइनमेंट. अब अलाइनमेंट मेरा वर्क करेगा एंकर पॉइंट के साथ. ठीक है, एंकर पॉइंट क्या होता है, सपोज मैंने ये इमेज इंसर्ट करी, ये हम आपका क्या है एंकर पॉइंट. ठीक है, पहले हम एंकर पॉइंट सेट करेंगे. फॉर्मेट एंकर. अब एंकर पॉइंट मेरा या तो पेज हो सकता है, पैराग्राफ, कैरेक्टर या फिर फ्रेम. अब एक बार यहाँ पर टेक्स्ट इंसर्ट कर देते हैं. ठीक है, टेक्स्ट इंसर्ट कर दिया, फॉर्मेट एंकर. नाउ इफ आई एम सेलेक्टिंग दिस पेज, तो अब मेरा जो एंकर पॉइंट है वो ध्यान से देखना पेज के यहाँ पर आ गया. अब इस पेज के करस्पॉन्डिंग मैं इस इमेज को सेट करूँगी, उसको अलाइन करूँगी. तो इफ़ आई एम सेलेक्टिंग फॉर्मेट अलाइनमेंट टॉप सेंटर बॉटम, लेट सपोज आई एम क्लिकिंग ऑन द सेंटर ऑप्शन, तो अगर मैं इसको थोड़ा स्मॉल करूँ तो ये एंकर पॉइंट है, इसके करस्पॉन्डिंग सेंटर में मेरी इमेज क्या हो गई, अलाइन हो गई. फॉर्मेट अलाइनमेंट बॉटम, तो इस पेज के बॉटम में सेलेक्ट हो रही है. ठीक है, अगर मैं एंकरिंग पॉइंट चेंज कर देती हूँ, फॉर्मेट एंकर, इस इमेज को सेलेक्ट करो, फॉर्मेट एंकर. जब तक इमेज सेलेक्ट नहीं करोगे एंकर के पॉइंट्स नहीं हाईलाइट होंगे बेटा. तो अब मैंने कर दिया टू पैराग्राफ, अब ये मेरा पैराग्राफ है. ठीक है, अब इसके करस्पॉन्डिंग इमेज आपकी मूव होएगी. तो इफ़ आई एम सेलेक्टिंग फॉर्मेट अलाइनमेंट टॉप, तो इस पैराग्राफ के टॉप पर. ठीक है, पैराग्राफ एक ही है. अगर मैं सपोज कैरेक्टर को सेलेक्ट करती हूँ, ये मैंने सेलेक्ट किया, फॉर्मेट इमेज को सेलेक्ट करेंगे पहले, एंकर. अब मैंने टू कैरेक्टर, ठीक है, इस कैरेक्टर के करस्पॉन्डिंग. अब यहाँ पर आपका आप इसको सेट करो, अलाइनमेंट टॉप सेंटर और बॉटम, उसके करस्पॉन्डिंग आएगा फिर वो. ठीक है, इसी तरीके से आप इसको पेज के करस्पॉन्डिंग भी अलाइन कर सकते हो. नेक्स्ट ऑप्शन बेटा मेरा आता है एंकरिंग, ये दोनों साथ में वर्क करते हैं, एंकरिंग और अलाइनमेंट. लास्ट मेरा आता है टेक्स्ट रैपिंग. टेक्स्ट रैपिंग मीन्स जो ये आपकी इमेज है, डिलीट कर दी आई थिंक, ये आपकी किस तरीके से वर्क करेगी अगर टेक्स्ट भी हो तो. यहाँ मैं इसको क्लिक करके प्रॉपर्टीज का ऑप्शन आ गया, ये रैप है बेटा. फर्स्ट वन नन, कुछ ऑप्शन नहीं है. बिफोर, बिफोर मीन्स पहले, तो इमेज से पहले क्या आएगा मेरे पास, टेक्स्ट. इसको अगर मैं रिसाइज कर दूं, इमेज से पहले क्या है मेरे पास, टेक्स्ट. आफ्टर दैट मीन्स इमेज यहाँ आ जाएगी और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, टेक्स्ट. नेक्स्ट आता है मेरे पास पैरलर, पैरलर मीन्स ऊपर नीचे सारे तरफ आपका क्या आएगा, टेक्स्ट. और थ्रू, थ्रू मीन्स इमेज के पीछे क्या आ जाएगा, टेक्स्ट, वो हाइड हो जाएगा. लास्ट मेरा आता है ऑप्टिमल, ऑप्टिमल जहाँ आप सेट करोगे इसको ठीक लगेगा, ये वहाँ पर सेट कर देगा. राइट, सो विद दिस टॉपिक आई थिंक ऑल योर कॉन्सेप्ट्स आर क्रिस्टल क्लियर नाउ. ठीक है, अब नेक्स्ट सेशन हम नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में क्रिएट एंड यूज टेम्पलेट. आई होप इस वीडियो के सारे कॉन्सेप्ट्स आप पे क्लियर हो गए होंगे, और इफ़ योर कॉन्सेप्ट्स आर क्लियर डू प्रेस द लाइक बटन, एक लाइक तो बनता है. ठीक है, एंड इफ़ यू हैव नॉट सब्सक्राइब माई चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर योर व्यूज इन द कमेंट सेक्शन. टिल देन कीप वॉचिंग, कीप स्टडिंग.